चलिए 5 मिनट में बनाते हैं चीज़ी और टेस्टी कॉर्न। तो सबसे पहले पैन में थोड़ा सा घी मेल्ट कर लें और फिर इसमें लाल मिर्च पाउडर डालकर मिक्स कर लें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बॉइल्ड कॉर्न, साथ ही में डालेंगे थोड़ा नमक और ओरिगैनो। मिक्स करें और इसे हाई हीट पर 2 से 3 मिनट के लिए पका लें। इसे बीच बीच में चलाते रहिएगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा चाट मसाला, साथ ही में डालेंगे नींबू जूस। मिक्स करें और मिक्स करने के तुरंत बाद इसमें एक चीज़ स्लाइस डालेंगे। अब चीज़ स्लाइस जैसे ही मेल्ट हो जाए फ्लेम ऑफ करें और इसे मिक्स करने के बाद एक प्लेट में निकाल लें। ऊपर से थोड़ी और चीज़ ग्रेट करके डालें और गरम गरम सर्व करें। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करें। बाय।